बेगहु भाई हु सजहु संजोऊ, सुनि रजाई कदराई न कोऊ। भले ही नाथ सब कहहि सहरसा, एक ही एक बढ़ावहि करसा। उसने कहा, हे भाइयों जल्दी करो और सब सामान सजाओ। मेरी आज्ञा सुनकर कोई मन में कायरता न लावे। सब हर्ष के साथ बोल उठे, हे नाथ बहुत अच्छा, और आपस में एक दूसरे का जोश बढ़ाने लगे। चले निषाद जोहारी जोहारी, सूर सकल रन रुचिरारी। सुमिरि राम पद पंकज पनहि, भाथि बाधि चढ़ाइन धनहि। निषाद राज को जोहार कर कर के सब निषाद चले। सभी बड़े सूरवीर हैं और संग्राम में लड़ना उन्हें बहुत अच्छा लगता है। श्री रामचंद्र जी के चरण कमलों की ज्योतियों का स्मरण करके उन्होंने छोटे छोटे तरकस बांधकर छोटे छोटे धनुषों पर प्रत्यंचा चढ़ाई। अंगरी पहिरी कूड़ी सिर धरही, फरसा बाँस सेल सम करही। एक कुशल अति ओरन खाड़े, कूदहि गगन मनहु क्षिति छाड़े। कवच पहनकर सिर पर लोहे का टोप रखते हैं और फरसे भाले तथा बर्छों को सीधा कर रहे हैं। कोई तलवार के वार रोकने में अत्यंत ही कुशल है। वे ऐसे उमंग से भरे हैं मानो धरती छोड़कर आकाश में उछल रहे हों। निज निज साज समाज बनाई, गुहराउ तहि जोहारे जाई। देखि सुभट सब लायक जाने, लय लय नाम सकल सन्माने। अपना अपना साज समान बनाकर उन्होंने जाकर निषाद राज को जोहार की। निषाद राज ने सुंदर योद्धाओं को देखकर सबको सुयोग्य जाना और नाम ले लेकर सबका सम्मान किया। भाई हुलावहि धोख जनी, आज काज बर मोहि। सुनि सरोस बोले सुभट, वीर अधीर न जोहि। उसने कहा, हे भाइयों धोखा न लाना, अर्थात मरने से न घबराना। आज मेरा बड़ा भारी काम है। यह सुनकर सब योद्धा बड़े जोश के साथ बोल उठे, हे वीर अधीर मत हो। राम प्रताप नाथ बल तोड़े, करहि कटक बिनु भट बिनु घोड़े। जीवत पाउ न पाछे धरहि, रुंड मुंड मय मेदिनी करहि। हे नाथ, श्री रामचंद्र जी के प्रताप से और आपके बल से हम लोग भरत की सेना को बिना वीर और बिना घोड़े के ही कर देंगे। दीख निषाद नाथ भल टोलू, कहेउ बजाऊ जुझाऊ ढोलू। इतना कहत छीक भई बाए, कहेउ सगुहिन खेत सुगाए। निषाद राज ने वीरों को बढ़िया दल देखकर कहा, लड़ाई का ढोल बजाओ। इतना कहते ही बाईं ओर छीक हुई। शकुन विचारने वालों ने कहा कि खेत सुंदर है, जीत होगी। बूढ़ एक कह सगुन विचारी, भरत ही मिलिए न होई हिरारी। राम ही भरत मनावन जाहि, सगुन कहई अस विग्रह नाही। एक बूढ़े ने सगुन विचार कर कहा, भरत से मिल लीजिए, उनसे लड़ाई नहीं होगी। भरत श्री रामचंद्र जी को मनाने जा रहे हैं। शकुन ऐसा ही कह रहा है कि विरोध नहीं है। सुनि गुह कहई नीक कह बूढ़ा, सहसा करि पछिताहि विमूढ़ा। भरत सुभाउ सील बिन बूझे, बड़ी हित हानि जानि बिन जूझे। यह सुनकर निषाद राज गुह ने कहा, बूढ़ा ठीक कह रहा है। जल्दी में बिना विचारे कोई काम करके मूर्ख लोग पछताते हैं। भरत जी का शील स्वभाव बिना समझे और बिना जाने युद्ध करने में हित की बहुत बड़ी हानि है। गहु घाट भट समिति सब, लेउ मरम मिली जाई। बूझि मित्र अरि मध्य गति, तस तब करिहउँ आई। अतएव हे वीरों, तुम लोग इकट्ठे होकर सब घाटों को रोक लो। मैं जाकर भरत जी से मिलकर उनका भेद लाता हूँ। उनका भाव मित्र का है या शत्रु का या उदासीन का, यह जानकर तब आकर वैसा ही प्रबंध करूँगा।
लखब स्नेह सुभाए सुहाए, बैरु प्रीति नहीं दुरई दुराए। अस कही भेंट सजो मन लागे, कंद मूल फल खग मृग मागे। उनके सुंदर स्वभाव से मैं उनके स्नेह को पहचान लूँगा, वैर प्रेम छिपाने से नहीं छिपते। ऐसा कहकर वह भेंट का सामान सजाने लगा। उसने कंद मूल फल पक्षी और हिरण मंगवाए। मीन पीन पाठीन पुराने, भरी भरी भार कहारन आने। मिलन साज सजी मिलन सिधाए, मंगल मूल सगुन शुभ पाए। कहार लोग पुरानी और मोटी पहिना नाम की मछलियों के भार भर भर कर लाए। भेंट का सामान सजाकर मिलने के लिए चले तो मंगलदायक शुभ शकुन मिले। देखी दूरी ते कही निज नामू, कीन्ह मुनि सही दंड प्रणामू। जानी राम प्रिय दीन है असीसा, भरत ही कहे बुझाई मुनीसा। निषाद राज ने मुनिराज वशिष्ठ जी को देखकर अपना नाम बतलाकर दूर से ही दंडवत प्रणाम किया। मुनीश्वर वशिष्ठ जी ने उसको राम का प्यारा जानकर आशीर्वाद दिया और भरत जी को समझाकर कहा कि यह श्री राम जी का मित्र है। राम सखा सुनि संदन त्यागा, चले उतरी उमगत अनुरागा। गाँव जाति गुहनाऊ सुहाई, कीन्ह जोहारी माथ महिलाई। यह श्री राम का मित्र है। इतना सुनते ही भरत जी ने रथ त्याग दिया। वे रथ से उतरकर प्रेम में उमंगते हुए चले। निषाद राज गुह ने अपना गांव, जाति और नाम सुनाकर पृथ्वी पर माथा टेक कर जोहार की। करत दंडवत देखिते ही, भरत लीन्ह उड़लाई। मनहु लखन सन भेंट भई, प्रेम न हृदय समाई। दंडवत करते देख भरत जी ने उठाकर उसको छाती से लगा लिया। हृदय में प्रेम समाता ही नहीं है, मानो स्वयं लक्ष्मण जी से भेंट हो गई हो। भेटत भरत ताहि अति प्रीति, लोग सिहाहि प्रेम करीति। धन्य धन्य धुनि मंगल मूला, सुर सराहिते ही बरसहि फूला। भरत जी गुह को अत्यंत प्रेम से गले लगा रहे हैं। प्रेम की रीति को सब लोग सिहा रहे हैं। मंगल की मूल धन्य धन्य की ध्वनि करके देवता उसकी सराहना करते हुए फूल बरसा रहे हैं। लोक वेद सब भांति ही नीचा, जासु छाह छुई ले सींचा। तेहि भरी अंक राम लघु भ्राता, मिलत पुलक परिपूरित गाता। वे कहते हैं जो लोक और वेदों दोनों में सब प्रकार से नीचा माना जाता है, जिसकी छाया के छू जाने से भी स्नान करना होता है, उसी निषाद से अकवार भरकर हृदय से चिपका कर श्री रामचंद्र जी के छोटे भाई भरत जी आनंद और प्रेम व शरीर में पुलकावली से परिपूर्ण होकर मिल रहे हैं। राम राम करि जे जमुहाहि, तिन्हि न पाप पुंज समुझाहि। यह तो राम लाई उरलीन्हा, कुल समेत जग पावन कीन्हा। जो लोग राम राम कहकर जम्भाई लेते हैं, अर्थात आलस्य से भी जिनके मुंह से राम नाम का उच्चारण हो जाता है, पापों के समूह उनके सामने नहीं आते। फिर इस गुह को तो स्वयं श्री रामचंद्र जी ने हृदय से लगा लिया और कुल समेत इसे जगत को पवित्र करने वाला बना दिया। करम नाश जल सुरसरी पड़ई, तेहि को कहो शीस नहीं धरई। उल्टा नाम जपत जग जाना, वाल्मीकि भय ब्रह्म समाना। कर्मनाशा नदी का जल गंगा जी में पड़ जाता है, तब कहिए उसे कौन सिर पर नहीं धारण करता। जगत जानता है कि उल्टा नाम जपते जपते वाल्मीकि जी ब्रह्म के समान हो गए। स्वपच सबर खस जमन जरा, पावर कोल की रात। राम कहत पावन परम, होत भुवन विख्यात। मूर्ख और पामर चांडाल, सबर, खस, यवन, कोल और किरात भी
राम नाम कहते ही परम पवित्र और त्रिभुवन में विख्यात हो जाते हैं। नहीं अचरज जुग जुग चली आई, केहि न दीन रघुबीर बड़ाई। राम नाम महिमा सुर कहहीं, सुनि सुनि अवध लोग सुख लहहीं। इसमें कोई आश्चर्य नहीं, युग युगांतर से यही रीति चली आ रही है कि श्री रघुनाथ जी ने किसको बड़ाई नहीं दी। इस प्रकार देवता राम नाम की महिमा कह रहे हैं और उसे सुन सुनकर अयोध्या के लोग सुख पा रहे हैं। राम सकहि मिली भरत सप्रेमा, पूछी कुशल सुमंगल खेमा। देखी भरत कर शील सनेहु, भा निषाद तेहि समय विदेहु। राम सखा निषाद राज से प्रेम के साथ मिलकर भरत जी ने कुशल मंगल और क्षेम पूछी। भरत जी का शील और प्रेम देखकर निषाद उस समय विदेह हो गया, प्रेम मुग्ध होकर देह की सुधि भूल गया। सकुच स्नेह मोद मन बाढ़ा, भरत ही चितवत एक तर्क ठाढ़ा। धरि धीरज पद बंदी बहोरी, विनय स प्रेम कहत कर जोड़ी। उसके मन में संकोच, प्रेम और आनंद इतना बढ़ गया कि वह खड़ा खड़ा टकटकी लगाए भरत जी को देखता रहा। फिर धीरज धरकर भरत जी के चरणों की वंदना करके प्रेम के साथ हाथ जोड़कर विनती करने लगा।